अस्सलाम वालेकुम। कैन यू गाइस हियर मी नाउ? यस मैम, वालेकुम यस अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम मैम। आई डोंट नो, समथिंग हैपेंड टुडे दैट वॉइस इज नॉट क्लियर। ओके, नो मैम, योर वॉइस इज क्लियर। ओके, ग्लैड टू हियर इट। यस एवरीबॉडी मैम, राइट इस्लाम इन द चैट। टुडे माय ऑडियो वाज ट्रबलिंग मी, सॉरी फॉर दिस। एवरीबॉडी राइट इस्लाम इन द चैट। हरी अप, so what were we studying? We were studying, who will repeat it? What was the last time we before this break? Okay, so we were studying about communications, and yes, Saima. Name types of language. Yeah, types of communication and language skills. Very good. So how many skills are there? Three. Four, ma'am. Four, ma'am. Four. What are those skills? The skills are listening, speaking, reading, writing. Can you guys see that it's being recorded? My Sash. Yes, ma'am. Okay, thank you. So listening and reading are receptive skills, and speaking and writing are productive skills. Then we went to the types of communications, which are verbal, non-verbal, written, and visual. What are verbal? What is verbal communication? Ma'am, verbals are written. Verbals are written? Or oral. Oral, basically oral. Whatever you are speaking, ठीक है, दिस फॉल्स इन टू द वर्बल कम्युनिकेशन। इट हैपन्स एट द मोमेंट, यू विल गेट अ इमीडिएट रिस्पॉन्स। लेट मी गो टू दैट स्लाइड। यू विल गेट अ इमीडिएट रिस्पॉन्स। इट इज वन टू मैनी कम्युनिकेशन, लाइक I am talking to you, you guys are hearing it. I am presenting, or you are presenting a proposal to one to many. Okay? And then conference calls and speeches are also the example of this. Then we have a non-verbal communication. What are the examples of non-verbal communication? Very easy. Ma'am, gestures, face expressions. Yeah, good. In eye context. Good. Whatever communication we are doing with our body language, including the eye contact, facial expressions, gestures, and more, are fall into non-verbal communication. This communication helps us to convey our message more effectively. ठीक है? Then we were studying about the written communication. Written communications are the messages, emails, letters, etc. Examples of the written communication in business is formal
it comes into the formal communication way in memos hain, proposals hain, emails hain, letters hain, training manuals hain, operating policies hain. They may be printed on a paper, handwritten, or appear on the screen. Appearing on the screen will is like ya to aapke computer screen pe hoga ya phir sometimes you go to places there are written rules on there. Wo chal raha hota hai ticker sa, usse pata chal jata hai aapko. So that's also a form of a written communication. We have covered it. We are just revising it. Written communication kaisi hoti hai? Is it immediate hoti hai ya non-immediate hoti hai? Ma'am, non-immediate hoti hai. Aur hum aap kuch kehna chah rahe hain? Ma'am, it's non-immediate. नॉन इमीडिएट इसलिए कि आप कैसे होगी ये नॉन इमीडिएट मैम बिकॉज हमें वो टाइप करना पड़ता है सोचना पड़ता है अगर हम सिर्फ वर्बल बोल रहे होते हैं तो दैट्स क्वाइट इजी बट जब हम रिटन फॉर्म में वो दे दें तो हमें उसमें वो लिखना पड़ता है और दैट टुक टाइम वेरी गुड सो वी हैव अ टाइम पीरियड एट आवर हैंड व्हेन वी आर राइटिंग समथिंग वी कैन टेक एज मच टाइम एज वी वांट Sometimes we are given deadline, still we have a time period. Itna time to hai ke deadline ke andar hum usko likh sakte hain. Theek hai? Do we get an immediate response? I guess ma'am, no. Who was speaking? No, ma'am. Okay, no. Why is it? If it's no, क्यों नहीं मिलता immediate response? Ma'am, that's not मतलब ये जरूरी नहीं है कि अगर आप किसी को email कर रहे हैं at the time तो that person would be free at that time और वो आपको उसी time reply देगा उस चीज का उसे भी उस चीज का जवाब सोचने में और फिर type करने में और फिर आपको mail करने में that will definitely take a lot time तो ये किस तो फिर immediate नहीं हो सकता ना? Okay. Very good. So what happens is that when you write something in your convenience, like you are taking time, you are constructing a written communication over a longer period of time or a shorter period of time. So other person who is going to respond to it is also gonna take his or her time. Okay. The sender can write a message in his/her own convenience, but receiver can also read it at any time. At his/her own convenience. उस अपने convenience पे वो उसको पढ़ेगा और फिर उसको response करेगा. Most of the time you don't get response at all. Why this happen? मैम आप दोबारा बोलेंगी समझ में नहीं आया. Yeah, sometimes we have written a email or a letter or a message. We have sent it. But we are not getting a response at all. Why does this happen? Ma'am, because इस बंदे को शायद पता ही नहीं होता या उसको नोटिफिकेशन नहीं मिली होती या वो फ्री नहीं हुआ होता वो चेक करने के लिए कोई इस चीज को और बताना चाहेगा मैम हम इसलिए इमीडिएट रिस्पॉन्स नहीं हासिल कर पाते क्योंकि उसकी डेडलाइन होती है एक सही डेडलाइन भी होती है ठीक है और कोई इसके बारे में और कुछ ऐड करना चाहेगा क्यों रिटन कम्युनिकेशन में हमें बाज़ औक़ात इमीडिएट रिस्पांस नहीं मिलता बल्कि रिस्पांस ही नहीं मिलता मैम शायद अगला बंदा या बंदी आगे से इंटरेस्ट नहीं है रिस्पांस देने के लिए वेरी गुड मैम मैम ये भी हो सकता है अगर हम वी विल टॉक अबाउट लेटर्स तो लेटर तो पोस्ट होने होते होते भी टाइम लगते हैं पहुंचने में भी टाइम लगते हैं एंड जब वो रिसीवर उसे रिसीव करता है उसके बाद उस पर वो फिर दोबारा भेजता है तो वो जाते जाते भी टाइम लगता है बिल्कुल और एक तो सबसे बड़ी वजह यही हो गई कि द पर्सन इज नॉट इंटरेस्टेड ठीक है आपको रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा जी सायमा मैम ये लॉन्ग टाइम तक उनके पास सेव भी हो सकता है वो बाद में किसी टाइम पढ़ सकते हैं यस बिल्कुल
जी मैं विश मैम हो सकता है जो आपने पूछा हो या मतलब कोई बात अगर पूछनी हो या जो बोला उसके समझ भी ना आया हो। ओके या फिर आपने इस तरह पूछा हो जी जी बोले जो लग रहा है ये ओके सो व्हाट हैपन इज के बाद औकात हमारी ईमेल्स जो होती हैं वो उनके जंक बॉक्स में चली जाती हैं. पीपल इज़ नॉट हम लोग जाके नहीं देख पाते अपने जंक इनबॉक्स, तो फिर उस वजह से ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाती हैं हमारे लेटर्स ड्यू टू द जो मेल है हमारी उसकी वजह से नहीं पहुंच पाते. इस वजह से भी हमें रिस्पॉन्स कभी कभार नहीं मिलता. मोस्ट रीज़न सबसे बड़ा यही भी होता है कि आपका प्रपोजल या आपने जो भी आइडिया उनको पेश किया है या जो भी आप कॉरेस्पॉन्डेंस रखना चाह रहे हैं वो बंदा या बंदी उसमें इंटरेस्टेड नहीं है. सो हमें रिस्पॉन्स मिलता ही नहीं है. इस सूरत में हमें क्या करना चाहिए? हमारा बहुत अच्छा प्रपोजल था, हमारा आइडिया भी बहुत अच्छा था. हम चाह रहे हैं कि उस कंपनी के साथ हमारे रिलेशनशिप सही रहें और वो हमें रिस्पांस नहीं कर रहे, तो हमें क्या करना चाहिए? मैम हमारे पास जो पॉजिटिव और जो प्लस चीजें होती हैं वो हम उनको ज्यादा प्रमोट करेंगे और उन्हें बताएंगे, नए नए तरीके से उसकी एडवर्टाइजिंग करेंगे. हम उनको दोबारा से एक बार फिर कुछ अरसे बाद अप्रोच करने की कोशिश करेंगे, ठीक है. अगर इमीडिएट रिस्पांस हमें नहीं चाहिए, लाइक अगर बहुत औकात ये होता है कि हमें कॉरेस्पॉन्डेंस ईमेल्स करनी है जिसमें हम बकायदा उनको. जी चमन लाल बोलिए. यू रेज योर हैंड. तो हम दोबारा उनको कुछ अरसे बाद अप्रोच करेंगे, लेकिन बाज अवकात ये होता है कि बहुत से लोग, वैसे ये अच्छा तरीका नहीं है कि सम पर्सन इज़ रीचिंग आउट टू यू एंड यू आर इग्नोरिंग देम, बजाय ये कहने कि नो आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन योर आइडियाज़ और इन योर प्रपोजल, आप उनको इग्नोर कर रहे हैं. बट मोस्ट ऑफ द टाइम आपको ऐसे क्लाइंट्स मिलेंगे अपनी लाइफ में जो कि सिंपली आपको बजाय क्लियर पोलाइट वे में रिस्पॉन्स करने के बकायदा इग्नोर करते हैं. तो उस सूरत में आप वन या टू टाइम्स उनको रिस्पॉन्स, मतलब आप दोबारा उनको ईमेल करेंगे, लेटर सेंड करेंगे. अगर आगे से सही जवाब नहीं आ रहा तो आप फिर उस चीज़ को छोड़ देंगे. यही चीज़ आपकी हर चीज़ पे जाती है. इधर यू आर एसएमएसिंग अ पर्सन, ईमेलिंग देम और राइटिंग देम अ लेटर और एनी सॉर्ट ऑफ अ proposal that proposal or memo you are sending them. Understand? Yes, ma'am. Okay. So, yes, Saima, I was just repeating the last previous some slides to for a recap. Yes, we have covered it. So, let's come to the communication, written communication. हम लोगों ने ये है कि one to many भी है, ये one to one भी है. How is it is one to many? If I write something to address to the whole company या whole department, तो मैं लिखूंगी तो एक, whoever the manager है वो लिखेगा तो एक, लेकिन सब के सामने office में जाके उसको पढ़ के सुनाया जाएगा तो ये one to many हो जाएगा. Most of the time अगर आप लोगों के पास कोई ऐसा letter आ रहा हो, ख़ास तौर पर bank के जो letter आते हैं आपके आप बाबा जान के नाम पे, तो उस पे लिखा होता है कॉन्फिडेंशियल या पर्सनल. ये क्यों लिखा होता है?
मैं रिपीट समझ नहीं आया क्या बात समझ नहीं आई साहिमा मैम कॉन्फिडेंशियल मतलब स्टबर्न किया जी मैम क्योंकि वो बहुत वो पर्सनल चीजें होती हैं उसके अब सिर्फ उस बंदे को ही पता होती हैं जी जी समय हसन यू वर सेइंग समथिंग मैम पर्सनल मतलब सिर्फ उसके लिए ये इंफॉर्मेशन है और कॉन्फिडेंशियल मतलब ऐसे मतलब जो इश्यू बाकियों के साथ भी है ये इनके लिए भी ऐसा ही मतलब दिया गया होगा एक्चुअली होता यह है कि व्हेन यू आर राइटिंग अ लेटर टू सम पर्सन तो स्नेल मेल के जरिए ये जा रहा होता है तो एनीबॉडी कैन ओपन इट ठीक है क्योंकि अगर आप उसके ऊपर ये नहीं लिखेंगे खास तौर पे कि ये पर्सनल है जिस बंदे का मैंने नाम लिखा है एंड पर्सनल एंड कॉन्फिडेंशियल यानी कि सवाए उसके कोई नहीं खोल के इसको पढ़ सकता और सवाए उसके ये जो मैंने इसके अंदर लिखा है ये सिर्फ उसी बंदे के लिए खास तौर पे जब आपकी बैंक स्टेटमेंट्स आती हैं आपके बाबा जान के नाम पे ही आती हैं या जो भी आपके घर में बड़े हैं तो उनका यही होता है मकसद कि ये उन्हीं से रिलेटेड है ये उन्हीं के हाथ में दिया जाए अगर आपके लेटर पे ऑफिशियल लेटर्स आते हैं लेजिस्लेचर की तरफ से नोटिसेस आते हैं उन पे भी यही लिखा हुआ होता है किसी ने ऑनलाइन शॉपिंग की है यस मैम तो कैसा रहा एक्सपीरियंस ऑनलाइन शॉपिंग का मैम बुक्स मंगवाई है तो उनमें तो बिल्कुल सही है तो उन्होंने क्या कहा था नाम किसका लिखा था ऊपर आपके जब डिलीवर कर रहे थे वो तो मैम अपना लिखा था और पर्सनल इंफॉर्मेशन वगैरह ईमेल सब कुछ लिखा था आपने फिर यस अब्दुल्ला बोलिए मैम वो कुछ दिखाते हैं कुछ हैं और देते जो है वो बस देखने के लायक भी नहीं होता ये बात भी है बिल्कुल तो जब अक्सर ये होता है कि जब भी आपके पास डिलीवरी वाला बंदा आता है जो भी है तो वो अक्सर आपका नाम लेगा और वो नाम लेके बोलेगा कि वो शख्स को बुला दो तो आपका होना मोस्टली ज़रूरी होता है अगर ना हो तो कम से कम आपको फ़ोन करके बोलेगा कि मैं आपका पार्सल ले आया हूँ और इस बंदे को मैं दे रहा हूँ तो ये चीज़ भी एक तरह से टैली की जा रही है कि राइट बंदे को राइट पार्सल मिला है या नहीं मोस्ट ऑफ द टाइम व्हेन आई डू द ऑनलाइन शॉपिंग आई एम नॉट प्रेजेंट एट होम सो आई ऑलवेज रिसीव द कॉल फ्रॉम अ डिलीवरी गाय ही वुड से दैट आई एम हियर आई हैव गॉट द मनी बट द यू आर नॉट देयर सो मे आई गिव दैट पार्सल टू द पर्सन तो मैं फिर उनको बोलती हूँ कि यस ये शी इज़ माई मदर और माई अदर फैमिली मेम्बर यू कैन जस्ट गिव इट टू दैम एंड देन फिर आप जब दे देते हैं उनको तो आपके पास एक कन्फर्मेशन SMS भी आता है ठीक तो ये भी यही है कि एक तरीके का आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन को वो पक्का करते हैं कि ये सही बंदे के हाथों में हमने डिलीवर किया या नहीं किया इट कैन बी रेड बाई मैनी पीपल सच एज ऑल एम्प्लॉयज इन अ डिपार्टमेंट और ऑल कस्टमर्स जैसे हम लोगों ने अभी लिखा है इसमें लेटर्स एंड ईमेल्स में हैव ओनली वन रिसिपिएंट और मैनी इट इज़ अ वन टू मैनी कम्युनिकेशन एज वेल इट कैन बी रेड बाय मैनी पीपल सच एज ऑल एम्प्लॉयज इन अ डिपार्टमेंट और ऑल कस्टमर्स वही जो बात मैं अभी दोबारा रिपीट कर देती हूँ लेटर्स और ईमेल्स पर्सनल भी होते हैं औरों के लिए भी होते हैं कि इफ़ यू आर राइटिंग अ लेटर फॉर द होल फैमिली अगर पर्सनल उसमें देखा जाए तो जब आपके पास कहीं से लेटर आता है तो आप पूरी फैमिली को पढ़ के सुनाते हैं आई डोंट नो कि अब ई कार्ड्स वगैरह भी आपको मिलेंगे तो वो आप हर एक को बताते भी हैं और दिखाते भी हैं और पढ़ के भी सुनाते हैं कि मेरी खाला जान या फूफो जान ने कहीं से भी लाहौर से या हैदराबाद से मुझे ये ईद कार्ड भेजें इसके अलावा आपके जो ऑफिशियल लेटर्स होते हैं वो भी यही होते हैं कि यू समटाइम्स इफ दे आर नॉट कॉन्फिडेंशियल दे कैन बी रेड टू द होल एम्प्लॉय ठीक है तो इट्स ऑल्सो वन टू मैनी कम्युनिकेशन एज वेल एनी मोर एग्जाम्पल डू यू गाइज हैव ऑफ दिस
ओके लुक एट दिस पिक्चर एंड टेल मी व्हाट डू यू थिंक. नो स्मोकिंग. और दूसरा क्या है? नो फायर. नो फायर एंड नो स्मोकिंग. व्हाट आर दीज टू थिंग्स? मैम कई जगहों पे सिगरेट पीना मना होता तो इसलिए. पेट्रोल पंप. या तो इफ अ सम पर्सन हु इज नॉट फैमिलियर टू द जर्मन लैंग्वेज बट व्हेन ही इज गोना सी दिस साइन तो वो क्या समझेगा? कि सिगरेट पीना मना है. उसको जर्मन आना है लाजमी इसमें? नो मैम, वो ये देखकर समझ जाएगा. यस महवेश. मैम वो सैंपल से इन चीजों को समझ जाएगा कि अगर ये सिगरेट पर क्रॉस लगा है तो यकीनन यही है कि सिगरेट मना अलाउ नहीं है पीना. और फ्लेम है उस पर भी क्रॉस लगा हुआ है, एक सैंपल है, तो उसके लिए कोई लैंग्वेज की जरूरत नहीं है. सो ही विल अंडरस्टैंड. यस मैम, ये एक इंडिकेशन है हमारे लिए कि हम समझ जाएं कि ये हमारे मतलब हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है और हमें इसको हाथ नहीं लगाना चाहिए, हमें जो है इसको यूज नहीं करना चाहिए. वेरी गुड, वेरी गुड. और कोई आप लोगों के ज़हन में इस तरह के हैं सिंबल्स और साइंस जो आप लोगों ने देखे हों? यस मैम, ऐसी बहुत सारी साइंस हैं. अब अगर हम किसी रोड पर जाएं तो वहां पर भी इंडिकेशंस होते हैं, यू टर्न के, ब्रेक के, ब्रेकर के, और उसके अलावा जो है टर्न के, यू टर्न के, ऐसी बहुत सारी. और उसके अलावा किसी को मना करने के लिए भी मतलब कोई काम जारी होता है, कहाँ पर कोई इंस्ट्रक्शन चल रहा होता है तो कंस्ट्रक्शन का कोई काम चल रहा होता है तो भी वहां पे कोई ऐसा बोर्ड लगा हुआ होता है जिसपे कंस्ट्रक्शन का कोई जो है सिंबल लगा हुआ होता है, जिससे हमें पता चलता है कि यहाँ पे कोई कंस्ट्रक्टिंग हो रही है. तो हम उसको वो इंडिकेशन जो दिया हुआ होता है उसको समझ के हम वहां से थोड़ी सी अपनी साइड चेंज कर लेते हैं. वेरी गुड, वेरी गुड. तो इफ अ पर्सन हु इज, यस अस्मानु, यू वांट टू से समथिंग? टीचर, किसी जगह पे मोबाइल यूज करना भी मना होता है तो वहां पे मोबाइल के निशान में भी कट होता है. वेरी गुड, वेरी गुड. तो इस इन साइंस को समझने के लिए हमें लैंग्वेज आना लाजमी है? मैम यहाँ पर एक तो ये है कि ये सारी चीजें हमारी पहले से देखी हुई होती हैं. अब देखो कि एक रोड है जहाँ से मतलब बड़ी गाड़ी नहीं जा सकती और वहां से सिर्फ छोटी गाड़ियां ही जाएंगी. अब वो गाड़ियां हमारी देखी हुई हैं कि यहाँ से जो ये निशान एरो लगा हुआ है कि ये गाड़ी यहाँ से नहीं गुजर सकती, फौरन हमारे जहन में वो आ जाता है कि यार ये जो गाड़ी है वो ये हो सकती है जो यहाँ से नहीं गुजर सकती, बाकी छोटी गाड़ियां गुजर सकती है. और अगर सिगरेट का यहाँ पे कोई सिंबल लगा हुआ है तो हमने जैसे ही जस्ट ये सिंबल देखा तो पता चल गया कि ये सिगरेट का जो है सिंबल है. तो हमारी ये चीजें देखी हुई होती हैं, हमारे माइंड में सेव्ड होती हैं पहले से, और जब ये इंडिकेशंस देखते हैं तो हमें पता चल जाता है. मैम फॉर एग्जांपल हम गाड़ी चला रहे हैं तो वहाँ पे साइन फोन नहीं यूज कर सकते, फोन पर क्रॉस होता है और इस तरह के होते हैं सिंबल्स. लाइक आप यू टर्न यहाँ इस रास्ते से नहीं ले सकते, उसका सिंबल होता है. और आप यहाँ इस रास्ते से आप पैदल नहीं जा सकते. वेरी गुड. बहुत ज्यादा सबसे बड़ा जो एक सिंबल आपको नजर आता है वो हॉस्पिटल्स के सामने नो हॉर्न का साइन होता है कि आप हॉर्न नहीं कर सकते कि अभी गुजरे. ठीक है, जेब्रा क्रॉसिंग के हो गए इसी तरह से. वेरी गुड, शाबाश. सो व्हाट हैपेंड इज के दीज आर लाइक, व्हाट आर दीज पिक्चर्स ऑफ व्हिच फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन? ये जो दो पिक्चर्स हैं ये कौन सी फॉर्म है आपकी कम्युनिकेशन की? पढ़ के आ रहे हैं हम लोग. मैम वर्बल, नॉन वर्बल. बच्चा
साइन सिंबल्स जेस्टर्स यस यस मैम सही ठीक है वी आर नो बडी इज गोइंग टू स्टैंड देयर एंड टेल यू के नो स्मोकिंग ठीक है नो बडी इज गोना टेल यू के भाई यहाँ पे जो है वो ये जो फायर साइन है वही ये कि पेट्रोल पंप के करीब है आप अपना मोबाइल ऑन ना करें या फिर आप कोई स्मोक करके कुछ चीज मत भेजें डेंजर साइन है इस तरह का ठीक तो दीज आर वेरी जैसे अब्दुल्ला ने बोला कि हम लोग बचपन से ये चीज़ें देख के आ रहे होते हैं तो ये हमारे साथ अंडरस्टूड होती हैं तो ये अगर सिंबल्स एंड साइंस अगर हमें कहीं नज़र आते हैं तो इसका मतलब यही होता है कि हमें बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती बट वी आर कम्युनिकेटिंग और बड़ा ये कैसा मैसेज दे रहे हैं ये जो साइन है ख़ास तौर पर नॉन स्मोकिंग का साइन है ये कैसा मैसेज दे रहा है आपको मैम ये हमें मतलब उन चीजों से रोक रहा है कि यहाँ पर जो है ये डेंजर पैदा कर सकती है हमारे लिए नुकसानदायक हो सकती है और जो है जिस जगह पे भी जो इस तरह का कोई इंडिकेशन लगा हुआ होता है तो ऐसी चीजें उस जगह पर यूज करने से वहाँ पे नुकसान हो सकता है खुद को भी और उस प्रॉपर्टी को भी जिस प्रॉपर्टी पे वो ऐसा कोई बोर्ड लगा हुआ होता है या ऐसा कोई इंडिकेशन लगा हुआ होता है या कोई गेस्चर वगैरह तो हमें रोकने का जो है इशारा दिया जाता है तो ये मैसेज की अगर फॉर्म देखी जाए तो ये स्ट्रॉन्ग मैसेज है ठीक है इट्स अ वार्निंग एक तरह की और स्ट्रॉन्ग मैसेज दे रहा है ये आपको वीक मैसेज नहीं है अगर हम स्ट्रॉन्ग मैसेज की बात करें कोई चीज ऐसी जिस पे अमल करना जरूरी होता है ठीक है तो इट्स अ स्ट्रॉन्ग मैसेज वीक मैसेज ये होता है कि जिस पे आप अमल करें ना करें चल जाता है ठीक कोई और ऐसा आपके जहन में हो लेकिन मैम अमूमन देखा जाए तो ऐसी बहुत सारी मतलब प्लेसेस होती है जहां पर ऐसी कोई इंडिकेशन लगा हुआ होता है कि नो पार्किंग फिर भी जो है बंदे वहां पे जो है पार्किंग कर देते हैं तो इस हवाले से हम क्या कहेंगे तो ये वीक हो गया या स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन एक्चुअली ये तो इंटरनेशनली हर जगह पे होता है ठीक है इंटरनेशनली अब हम लोग लॉ अबाइडिंग सिटीजन्स नहीं हैं वी आर अनफॉर्चुनेटली नॉट गुड फॉलोअर्स ऑफ द लॉज लेकिन इंटरनेशनली अगर पार्किंग लॉट में कहीं पे हैंडीकैप पार्किंग है यहाँ पे आए मैंने नहीं देखा हैंडीकैप पार्किंग यहाँ पे तो मॉल्स और रेस्टोरेंट्स में हैंडीकैप के हिसाब से डोर नॉब्स भी नहीं लगे हुए होते तो दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट ऑफ आवर सोसाइटीज एस्पेक्ट लेकिन ये बात है कि ये बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज होता है व्हेन यू हैव दीज मैसेजेस दीज सिंबल्स और साइंस इसका मतलब है यू हैव टू ओबे दैट अब बात वही हो जाती है कि इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द लॉ जो है वो इस बात पे जो है वो ज़्यादा एम्फसिस हो जाता है बट लॉ इज देयर सबसे बड़ा जो हमारा हम लॉ को फॉलो नहीं करते सिग्नल जो है हमने देखा है कि उसमें हम तो उसको भी नहीं देखते यस मैम एग्जैक्टली जी उसका तो है ना कि रेड लाइट है और आपको मालूम है कि रात के अगर आप इफ यू आर अब्रॉड कोई भी फॉरेन कंट्री में है तो रात के 3 बजे भी अगर आपको मालूम है कि किसी तरफ से कोई गाड़ी नहीं आने वाली एंड यू हैव टू स्टे एट द रेड लाइट यहाँ पे तो रेड लाइट पे निकल जाते हैं और फिर वी हैव विटनेस द वीडियोज ऑफ CCTV कैमराज के कितने खतरनाक किस्म के रात के 3 और 4 बजे के करीब एक्सीडेंट्स देखने में आते हैं तो ये मैसेजेस तो बहुत स्ट्रॉन्ग होता है उसको फॉलो नहीं करना ये यस मैम इस टाइप की जो भी सिंबल्स हैं सारी सिंबल्स स्ट्रॉन्ग होती हैं सारी की सारी सिंबल्स स्ट्रॉन्ग होती है लेकिन हम जो भी पब्लिक है वो इन लॉज को जो है फॉलो नहीं करती ये हमारा कसूर है और जो इंतजामिया है उसका है अगर उन्होंने स्ट्रिक्टली इसको यूज करवाया होता तो शायद हम भी जो है इसके मतलब स्ट्रिक्टली फॉलोवर होते जैसे कि फॉरेन कंट्रीज में देखा जाए वहां पर ऐसी कोई जगह जहां पर कोई सिग्नल हो या जहां पर ऐसा कोई इंस्ट्रक्शन लगा हुआ हो कोई इंडिकेशन लगा हुआ हो कि यहाँ पर ये चीज नहीं करनी यहाँ पर ये चीज करनी है अगर टू वे का कोई रोड है तो वन वे से ही जाना है टू वे पर आपको क्रॉसिंग भी नहीं करनी तो वहां पर बिल्कुल वो सारे रूल्स को फॉलो करते हैं
और यहाँ पर ऐसा सिस्टम नहीं है हमारे पास। और उसके अलावा जहाँ हमारे मतलब देखा जाए कि अब दुबई में एक सिस्टम है मैम कि जहाँ पर भी चार रूट्स एक जगह पे मिलते हैं तो वहाँ पर मतलब एक रेजिस सिस्टम लगाया हुआ है कि जो भी मतलब गाड़ियाँ भले चारों तरफ से कितनी भी स्पीड से आए लेकिन जब उस चुरंगी या वो जो जगह है उसके करीब पहुँचेंगी या वो जगह वो प्लेस या वो सेंटर जिस जगह पे जो है चार रूट्स आपस में मिलते हैं प्लस साइन की तरह तो वहां पर कितनी भी गाड़ी स्पीड से आ रही हो तो आपस में टच नहीं होगी। उनको जो साइड से रेस कंट्रोलर रेस लगे हुए होते हैं वो गाड़ी को कंट्रोल कर लेते हैं विदाउट ब्रेक, भले ड्राइवर जो है ब्रेक ना भी दे, भले वो एक्सीलेटर को फुल दबा के रखे, फिर भी गाड़ियां जो है वो अपनी जो उनकी मशीन्स में स्पीड सेव की होती है उनके रेसेस में जो स्पीड रखी हुई होती है उससे ज्यादा नहीं बढ़ती भले वो कितना भी एक्सीलेटर को दबाएं। लेकिन उसके अलावा और भी जो मतलब टू वे रेस होते हैं जहाँ पर रोड्स वगैरह उन फॉरेन कंट्रीज में तो देखा हमने बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखी होंगी और अगर कोई यहाँ से बाहर गया होगा तो उन्होंने ये नोट भी किया होगा कि भले ही बीच में जो है फुटपाथ ना भी हो लेकिन जो जाने वाली गाड़ियां होती हैं वो सामने आने वाली गाड़ियों का जो रूट होता है उस पे जाके सामने वाली गाड़ी को क्रॉस नहीं करती क्योंकि वो उन रूल्स को फॉलो करते हैं, वो स्ट्रिक्टली फॉलो भी करते हैं और जिनके रूल्स बनाए हुए हैं जो क्रिएटर हैं वो भी स्ट्रिक्टली उनको यूज और फॉलो करवाते हैं। तो वहां पर जो है उन लॉज को समझा जाता है, उन पे अमल किया जाता है और हमारे यहाँ इन चीजों को फजूल समझा जाता है, इस वजह से तकरीबन हादसा यहाँ पर पेश आते हैं। कोई और अपने एग्जांपल देना ऐड करना चाहेगा इसमें? नहीं मैम काफी। यस जुबैर आप बोलना चाह रहे हैं आप बोलिए। ओके माइक से look at this picture and tell me okay, what do you think about this picture? Write something in chat as well. Jaldi jaldi bataiye. इस पिक्चर को देख के क्या समझ में आ रहा है आपके? ये पिक्चर क्या दिखा रही है आपको? नजर आ रही है ना पिक्चर मैम? ये एक मुर्दा जानवर की तरह लग रही है। ओके ना कोई एक डेड एनिमल लग रहा है। दूसरों को क्या लग रहा है जल्दी जल्दी बताइए। Okay, Zohair Ahmed says it's depressed. Okay, or और उसकी दूसरी तरफ देखा जाए तो एक बंदे की शक्ल नजर आ रही है, एक मैन की। सही। और यस जुनेद आप बताएं इस पिक्चर को देख के आपको कैसा फील हो रहा है? मैम ये पिक्चर समझ से बाहर है। क्यों समझ से बाहर है? मैम ये बहुत ज्यादा सोच रहा है, ये एंजाइटी और डिप्रेशन का शिकार बंदा है। जल्दी से लोग चैट में लिख दें अगर इनके माइक्स नहीं चल रहे तो जाग जाएं। यस मोहम्मद बिलाल व्हाट डू यू थिंक ऑफ दिस पिक्चर?
Okay, Zahir Ahmed says it's depressed, sad, fear, overthinking, sadness. तो क्या आप लोगों को ये सारे इमोशंस इसमें नजर आ रहे हैं? डिप्रेशन, सैडनेस, फियर, ओवरथिंकिंग इस पिक्चर में? मैम जिंदगी तबाह इस बंदे की ये दिख रहा है। मैम इसमें पता नहीं चलता है कि इंसान है या जानवर है। सही, ये बात भी ठीक है। और विजुअल कम्युनिकेशन, ठीक है जी। विजुअल कम्युनिकेशन इज द विजुअल एक्सप्रेशन ऑफ इमोशन, डेटा, इंफॉर्मेशन एंड नॉलेज। जब हमने ये पीछे पिक्चर देखी तो ये किस तरह का विजुअल कम्युनिकेशन किया गया है? ग्राफिकल। ग्राफिकल, कौन बोला ये ग्राफिकल? इस पिक्चर में एक तो सबसे ये है कि देयर इज अ सम आर्टिस्ट, किसी आर्टिस्ट की ये पिक्चर है, ठीक है, उसने बनाई है, सही, और उसने एक्सप्रेस किया है। तो विजुअल कम्युनिकेशन के जरिए हम अपने इमोशंस एक्सप्रेस कर सकते हैं, डेटा, चार्ट्स वगैरह बता सकते हैं, इंफॉर्मेशंस और नॉलेज भी दे सकते हैं। तो अभी हम अगर इस पिक्चर को देखते हैं तो हमें आर्टिस्ट के स्टेट ऑफ माइंड का थोड़ा बहुत समझ में आता है। वो कैसे कि एक तो उसने